नमस्कार दोस्तों, आज मैं एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताने वाला हूं जो किसी भी प्रकार की खांसी, चाहे वो बलगम वाली खांसी हो या फिर ड्राई कफ हो, सूखी खांसी हो या फिर ठंड लगने के कारण हो या एलर्जी के कारण आपको किसी भी प्रकार की खांसी हो, उसमें बहुत अच्छा वर्क करती है। बने रहिए दोस्तों मेरे साथ। मैं डॉक्टर रवि, आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं उस मेडिसिन के बारे में। दोस्तों, वो मेडिसिन OCE रेस्प-एच, OCE ब्रांड की, ओसेनिक ब्रांड की रेस्प-एच के नाम मेडिसिन आती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। दोस्तों, ये एक ऐसी मेडिसिन है जो किसी भी प्रकार की खांसी हो, चाहे आपको ड्राई कफ हो या फिर बलगम वाली खांसी हो या ठंड लगने के कारण अगर आपको खांसी आ रही है या फिर किसी एलर्जी के कारण आपको खांसी है, कैसी भी खांसी हो, चाहे आपको रात में बहुत ही ज़्यादा आती हो या फिर दिन में आती है, उस पर ये मेडिसिन बहुत ही अच्छा वर्क करती है। दोस्तों, पर्सनली मैंने इस मेडिसिन को यूज़ किया है, मुझे बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिला है। दोस्तों, इस मेडिसिन के कंपोजिशन की बात करें तो पल्सेटिला 3x, रियूमैक्स 3x, जस्टिसिया 3x, इपिकार्ड 5x, स्पॉन्जिया 3x, स्टिक्टा 3x, कोकस 3x, ड्रोसेरा क्यू, इफेंड्रा वल्गेरिस क्यू, पीपर नाइग्रम क्यू, जिंजीबर क्यू, पॉलीग्लिया सेनेगा क्यू, ऑसीमम सेंटम क्यू, ब्लाटा ओरिएंटलिस क्यू, बेल्सिपम टोलू क्यू को बनाया गया है। दोस्तों, इतनी सारी मेडिसिन इस मेडिसिन में डली हुई है जो बहुत अच्छा वर्क करती है, किसी भी प्रकार की खांसी हो, ड्राई कफ हो या फिर बलगम वाली खांसी हो। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इस मेडिसिन को हमें यूज कैसे करना है। एडल्ट में 15 से 20 बूंद सुबह, दोपहर और शाम को खाली पेट लेना है। पर याद रहे, शाम को आप जब सोने जाएं तब इसका इस्तेमाल करें। बच्चों में सुबह, दोपहर और शाम 5 से 7 बूंद इसका लें, आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों, अगर इसके लुक की बात करें तो आप देख सकते हैं, ये कांच की बोतल में 30 ml का पैक में आता है। दोस्तों, मैं पिक्चर लगा दूंगा, आप अच्छे से इसको देख लीजिएगा। दोस्तों, ये मेडिसिन मैंने बहुत सारे पेशेंट को दिया है। पेशेंट ने आकर मुझसे बोला है कि डॉक्टर साहब, ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इवन मैंने भी इस मेडिसिन को यूज किया है, मात्र 2 से 3 दिन में मुझे रिज़ल्ट देखने को मिला है। आशा करता हूँ दोस्तों मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।